Big cat. निकालो ना, करो। नेचुरल निकालो। ये क्या तुम? सहवाना से निकलती है वो जो मुझे बोला। एकदम निकल डर गई थी। अच्छा तुम्हारा तुमने उल्टी की है। नेचुरली निकली ना। मुझे बर्प करो प्लीज। तुम आई? नहीं आ रही। Damn, burp him. I'm telling you it works. इसे burp करो। ये क्या powder है? लाल आगे नीचे कर रहे हो। I shouldn't burp me, please. नादिया। I shouldn't burp me. I just had a lot of soda. I thought मुझे अच्छी आएगी burp me. क्या हो गया? ये natural थी। पानी नमक? नहीं मुझे नहीं आ रही। जैसे तुम्हारा खाना ऊपर अभी तक ऊपर फंसा हुआ है। तुम एक और कर दो। तुम अपनी और शक्ल देख के क्यों हंसी आ रही है? कैसे हो? ये ले। अच्छा। ये ले। वाह भाई इसमें। आ रही है। क्यों? ये नमक डाल के पीता है, उससे बर्फ आती है। केमिस्ट्री है ये। CO2। ये बर्फ तो नहीं, कहीं से फाट निकल गया था। कहती नमक, मैं कहती नमक डाला। मैं क्या जैसे केमिस्ट्री में बोल रहा था CO2 एंड सोडियम क्लोराइड का मिलाप। आपने केमिस्ट्री नहीं, मैं इसलिए हंसी हूँ क्योंकि you farted। भैया तुम्हारे इस केमिस्ट्री के जोक पे नहीं हंसी आ रही मुझे। He tried to cover it up, but चले क्या हो गया था? मेरे अंदर आ गई। नहीं आ रही, तुम बहुत फेल हो गए। एकदम से आ जाएगी। तुम कर दो एक। नहीं हो गया अपनी। तुम कर दो ना। मैं भी प्रोसेस में खा रहा हूँ। हम बर्प कर रहे हैं। सबसे इसका ज़्यादा होता है। बहुत बुरा आता है। नहीं हुआ अभी। तुम रिकॉर्ड कर रही हो? नहीं, तो बस अपनी शक्ल मुझे नहीं आएगी अब।